आज हम जाएंगे। आज सारा दिन बारिश हो चुका है तो अब थोड़ा कम है, तो आज हम जाएंगे फ्लैट देखने के लिए। तो चलो कहते हैं। ये रहा राजू, इसका भी एक चैनल है यूट्यूब का, मेरे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक रहेगा, आप जाकर उसको सब्सक्राइब कर दो और मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कर दो। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। तो भाई आपको मैं वीडियो में मिलता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत पानी हो चुका है, ये नदी पूरा भर चुका है। यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर, और अगर 1 घंटा पानी गिरा तो इस रास्ते पे भी आ जाएगा। आप देख सकते हो है हमारा मंदिर, शिव मंदिर। यहाँ पर बंद हो चुका है क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है, तो यहाँ पर बंद कर दिया है। तो फ्रेंड्स, आपने तो वीडियो देख ही लिया होगा, तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नीचे दे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, तो आपको न्यू अपडेट्स का नोटिफिकेशन आपको जाती रहे। तो बाय गाइस।